नमस्कार दोस्तों, आप सही कदम विक्टेडा पे स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि टाइपिंग की स्पीड को कैसे इंक्रीज करें। ऐसी क्या टिप्स मैं आपको देने वाला हूं कि जिससे आपकी जो टाइपिंग की स्पीड है वो इंक्रीज हो जाएगी और आपके जो दिमाग में जो मिथ भरा हुआ है, जो मतलब गलत फहमियां भरी हुई हैं कि टाइपिंग में ऐसा होता है वैसा होता है, वो सब चीजें मैं आपको दूर करने वाला हूँ इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगी, बहुत अच्छे से मैं आपको समझाऊंगा हर चीज, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। टेलीग्राम पे ग्रुप से नहीं जुड़े हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जुड़ जाना। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लेना, सूरज श्रीवास्तव टीवी टाइप करके, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हमारा परिवार और बड़ा हो जाए। तो चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे टाइपिंग के बारे में मैं कुछ चीजें पहले आपको बता दूं कि टाइपिंग के कितनी की स्पीड वगैरह मांग गई है। तो इंग्लिश की बात कर लेता हूं पहले। इंग्लिश में आपको 35 की स्पीड मांग गई है, 35 वर्ड पर मिनट, ठीक है। और हिंदी की आपकी 30 वर्ड पर मिनट, ठीक है। फॉन्ट की बात कर लेता हूं कि फॉन्ट कौन सा चाहिए। फॉन्ट आपका टाइम्स न्यू रोमन, ठीक है। और हिंदी की बात करें तो आपका एक मंगल हो सकता है या फिर आपका कृति देव 010, ठीक है। ये हिंदी के फॉन्ट्स हैं और वो इंग्लिश के फॉन्ट्स हैं। देखिए, अब आपके मन में यही आ रहा है, मेरे पास बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं। इस वीडियो को जो बनाने का मकसद जो है ना, वो यही है कि बहुत सारे मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत सारे व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे हैं। अब मैं बता दूं, डेली मेरे पास 200 से 300 लोगों का मैसेज आता है व्हाट्सएप पे, और मैं पूरी कोशिश करता हूं मैं सबका रिप्लाई कर सकूं और सबकी प्रॉब्लम दूर कर सकूं और जिनसे हो सके बात भी कर सकूं। तो बात ये आ रही है ना बच्चों की कि स्पीड इंक्रीज नहीं हो रही है, स्पीड बढ़ नहीं रही है। देखिए, अब स्पीड बढ़ेगी कैसे? स्पीड बढ़ाने के लिए टिप्स मैं देता हूं। पहली बात, आपका जो कीबोर्ड है वो कीबोर्ड कैसा होना चाहिए। देखिए कीबोर्ड, देखिए मेरे पास जो है एकदम से ऑर्डिनरी कीबोर्ड है, मार्केट में 100-150 रुपए का मिल जाता है। और मैं ये क्यों बोल रहा हूं कि आप ऑर्डिनरी कीबोर्ड लो, क्योंकि जब आप जाओगे सेंटर पे जाओगे तो आपको कोई बहुत ही बड़ा मतलब की नहीं मिलेगा, मतलब बहुत अच्छा कीबोर्ड नहीं मिलेगा, एकदम घटिया सा कीबोर्ड मिलेगा, ठीक है। मगर एक चीज मैं आपको ये भी बता दूं, जब आप जाओगे सेंटर में टाइपिंग के लिए, उससे पहले आपका बायोमेट्रिक होता है, उसके बाद आपको सीट मिल जाती है, अलॉट कर दी जाती है, उसके बाद बैठते हो, उसके बाद एक आपको डेमो के लिए आपको प्रैक्टिस कराई जाती है कि आप एक बार चेक कर लो कंप्यूटर सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कीबोर्ड सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, माउस सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो चीजें आप देख लो। उसके बाद आपको फिर रियल प्रैक्टिस, जो रियल टाइपिंग होती है बाद में होती है, तो थोड़ा 5 मिनट का समय दिया जाता है आपको एक बार चेक करने के लिए। तो जब आप कीबोर्ड देखोगे ना वहां पर, तो कीबोर्ड इतने घटिया होते हैं ना कि आपको लगेगा कि यार मैं अपने घर में इतने अच्छे कीबोर्ड से प्रैक्टिस किया था, यहाँ मुझे खराब मिल गया। तो आपको करना क्या, घर पे ही आपको ऑर्डिनरी कीबोर्ड से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। आपको कोई जरूरत नहीं है कि आप बहुत महंगा कीबोर्ड बाय करो। आप करना क्या है, जो यहाँ पर आपका बैक स्पेस का बटन होता है ना, ये बैक स्पेस के बटन को निकाल लेना है और इसको कहीं पर रख देना है सेफ जगह, और बैक स्पेस को हटा देना। अब बैक स्पेस को क्यों बोला मैंने हटाने के लिए, होता क्या है कि हमारी आदत होती है, हम इंसान हैं, हम क्या करते हैं, गलतियां करते हैं, हम मिस्टेक करते ही हैं, हमारी आदत है कि हम मिस्टेक्स करेंगे, ठीक, गलतियां करेंगे। और गलती करने के बाद हम उसको सुधारने की कोशिश करते हैं और हम बैक स्पेस दबाते हैं। और जितनी बार हम बैक स्पेस दबाते हैं उतनी बार हम अपनी जो स्पीड है उसको कम करते हैं, डिक्रीज करते हैं। तो अगर आपकी कीबोर्ड में बैक स्पेस का बटन ही नहीं होगा तो आपको बैक स्पेस दबाने को मिलेगा ही नहीं, आपकी आदत ही नहीं पड़ेगी। तो पहला फैक्टर तो यही हो गया कि आप अपने कीबोर्ड से बैक स्पेस का बटन ही हटा दो। और मैं अपनी प्रेजेंट में बता दूं, मुझे हिंदी की भी टाइपिंग आती है, इंग्लिश की भी टाइपिंग आती है, मंगल पे भी आती है, कृतिदेव पे भी आती है, और मैं इंग्लिश की टाइपिंग तो कर ही लेता हूँ, अच्छी खासी स्पीड भी मेरी है। तो मैंने तो पहले अपने कीबोर्ड से यही बटन हटा दिया जब मैं प्रैक्टिस करता था। उसके बाद जो सेकंड चीज है वो ये है कि आप जो पैराग्राफ कर रहे हो उसको रिपीट करो, ठीक है। होता क्या है कि हम डेली नया पैराग्राफ प्रैक्टिस करते हैं और हमारी स्पीड उस वजह से नहीं बढ़ पाती। देखिए, जब आप जाओगे, अगर इंग्लिश की टाइपिंग करो, हिंदी की टाइपिंग करो, कुछ भी करो, तो इंग्लिश के जो है आपको A to Z ही आएंगे, अल्फाबेट जो होंगे A to Z ही होंगे, कुछ स्पेशल कैरेक्टर होंगे कुछ, तो वही तो आपको प्रैक्टिस करना है। तो आप क्या करो, जो पैराग्राफ और जो प्रैक्टिस कर रहे हो उसको रिपीट करो, मतलब साइकिल में उसको ले आओ, इतना रिपीट करो कि जब तक उसमें स्पीड आपकी 50 प्लस ना पहुंच जाए। अगर मान लीजिए आपकी स्पीड 30 की है तो उसको इतना रिपीट करो कि उसमें स्पीड आपकी 50 की पहुंच जाए, आपके दिमाग में वो पैराग्राफ बैठ जाए। इससे आपको क्या होगा, फिंगर जो मसल मेमोरी है वो आपकी
बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगी। और आपको क्या करना है, रिपीट करना है चीजें, पैराग्राफ आपको रिपीट करना है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें बता रहा हूं तो ध्यान से देखिएगा। उसके बाद थर्ड चीज जो है ना वो है आपका पोस्चर की आप टाइपिंग कर कैसे रहे हो, कि आप अपने हाथों को जो ये चीज है ये आप उसको अगर अपने जो बेंच है उस पर मतलब कि पूरा आप उसको मतलब टेक दे रहे हो, उसे पूरा आप सपोर्ट देते हो अपने इसको, ऐसा नहीं। हमेशा कीबोर्ड टाइपिंग करते समय आपके हाथ हवा में होने चाहिए। हवा में होने से आपका जो होता है ना आपका एरिया बढ़ जाता है, आपको मतलब कि एक स्पेस मिलता है आपको काम करने के लिए। तो आप कोशिश करना कि आप सपोर्ट लेके ना करो, कीबोर्ड पे कर रहे हो, जैसे मान लीजिए आपका एक कीबोर्ड है तो कीबोर्ड पे आप नीचे से बेंच पे सपोर्ट करके टाइपिंग मत करो, आप इसको ऐसे हवा में उठा के टाइपिंग करो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, तो आप किसी भी टाइपिंग सेंटर में जाओगे तो ये आपको बताएगा। तो नो सपोर्ट, ठीक है, नो सपोर्ट, कोई सपोर्ट नहीं लेने की जरूरत नहीं है आपको। तो ये करो। उसके बाद आप ये करो कि आप रेगुलर बहुत ज्यादा प्रैक्टिस मत करो। कुछ लोग क्या होते हैं दिन में 2-2 घंटा 3-3 घंटा प्रैक्टिस करने लगते हैं और सोचते हैं कि इस तरह करने से उनकी स्पीड बढ़ जाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये मिथ है। ऐसा कुछ भी नहीं होता कि आप 3 घंटा प्रैक्टिस करोगे आपकी स्पीड 50, 60, 90 की पहुंच जाएगी, नहीं होगा। आपको डेली प्रैक्टिस करना है और डेली ऐसे टाइम पे करना है कि आप बिल्कुल मॉर्निंग में उठ के प्रैक्टिस करने मत चले जाना कि मॉर्निंग में उठा, आंख कैसे धोया होया और टाइपिंग करने। टाइपिंग हमेशा ऐसे टाइम पे करनी है जिस टाइम पे आपका शरीर थक गया हो। क्यों ऐसा? क्योंकि जब आप एग्जाम सेंटर पे जाओगे तो आपके पास एक स्ट्रेस होगा, आप ट्रेवल करके जाओगे इतना दूर, उसके बाद आपके दिमाग में स्ट्रेस होगा कि यार मैं अभी इतना दूर से आया हूँ, ऊपर से प्रेशर। आप बच्चों को देखो, कोई बोलेगा मेरी स्पीड 50 की आ रही है, कोई बोलेगा मेरी 60 की आ रही है, कोई बोलेगा 70 की आ रही है, तो माइंड पे वो प्रेशर बनाएगा आपके। तो आपको करना क्या है, जब आप दिन में एकदम थक जाते हो शाम के समय, ठीक है, उस समय आप प्रैक्टिस करो, ठीक है। आप कोशिश ये करो कि जब आप प्रैक्टिस करो ना तो बिल्कुल ये नहीं है कि आप एकदम शांत कमरे में बैठ गए आप एकदम प्रैक्टिस कर रहे हो, जहां पर थोड़ा सा नॉइज हो। नॉइज क्यों हो? क्योंकि जब आप जिस हॉल में जाते हो ना वहां पर कट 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 की आवाज आती है, तो वो आपको डिस्टर्ब करती है कान में। तो जब भी टाइपिंग करना है ना, तो जिस भी रूम में टाइपिंग कर रहे हो, पहली बात तो आपके अगल बगल नॉइज होनी चाहिए। बिल्कुल भी साइलेंट रूम में टाइपिंग नहीं करनी है कि यार बगल से कोई आवाज ही नहीं आ रही, इधर से कोई आवाज नहीं है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है। हमेशा ऐसे रूम में या कोई गाना बजा देना है, सॉन्ग बजा देना है, कुछ भी कर देना है जो आपके माइंड को डिस्टर्ब करे। अगर आप घर पे डिस्टर्ब हो जाओगे ना तो वहां डिस्टर्ब नहीं होगे, घर पे ही अपने आप को कंट्रोल करना सीख जाओगे, कॉन्सेंट्रेट करना सीख जाओगे पैराग्राफ पे। तो अगल बगल म्यूजिक आपके होना चाहिए, ये सब चीजें होनी चाहिए। तो ये सब जो इंपॉर्टेंट टिप्स है ये कोई दे नहीं सकता, ये वही दे सकता है जिसने उस एग्जाम को क्रैक किया हो, फील किया हो उसको। तो टाइपिंग की यही सब चीजें हैं जिससे आपकी स्पीड इंक्रीज हो सकती है। पहला तो आपको बैक स्पेस हटा देना है जिससे आपकी गलतियां कम हो जाएंगी। उसके बाद आपको रिपीट प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद आपको कोई सपोर्ट नहीं लेना है। ऊपर से आपको क्या करना है कि ऐसे टाइम पे प्रैक्टिस करनी है जिस समय आपकी बॉडी थक जाती है, ताकि आपको एग्जाम में वैसा ही फील हो, कोई ऑड फील ना हो। ऊपर से आपका जो रूम हो वो नॉइज वाला हो। तो मैं लिख देता हूं तीसरा। और चौथा आपका होगा कि जब आप ऐसी जगह मतलब कि आप देखिए सपोर्ट वाला हो गया। उसके बाद आपको करना है जब आप एकदम से थक जाओ, ठीक है, थक हार कर प्रैक्टिस करना, ठीक है, थक हार के प्रैक्टिस करना। ऊपर से आपके इधर उधर कोई भी आवाज होनी चाहिए, आवाज आपकी होनी चाहिए इधर उधर बैकग्राउंड में, कोई बच्चों की आवाज हो या कोई गाना बज रहा हो, कुछ बज रहा है जिससे आपका कॉन्सेंट्रेट करने में प्रॉब्लम हो। और जब वो आप चीज सीख जाते हो ना कॉन्सेंट्रेट करना, उस समय आपको जो एग्जाम हॉल में जो प्रेशर रहेगा, कट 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 की आवाज, वो उसको झेलना सीख जाओगे आप। तो ये सब चीजें इंपॉर्टेंट चीजें हैं, मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको गाइड कर रहा हूं। मैं बस एक इन्फॉर्मर नहीं बनना चाहता कि मैं वैकेंसी की इंफॉर्मेशन दे दूं बस खत्म वहीं पर। मैं आपको एक तरह से एज ए मेंटरशिप में आपको गाइड करना चाहता हूं, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहें, ऐसे अपना प्यार देते रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी वीडियो जो वो बहुत सारे लोगों के पास पहुंचे और बहुत सारे लोगों को उसका प्रॉफिट मिल पाए। बहुत सारे जो मतलब कि मिसगाइड होते रहते हैं, उनको रेगुलर कोई चीजें पता नहीं रहती हैं, डिमोटिवेट रहते हैं, ये सब चीजें। तो उनके लिए मैं चाहता हूं कि अब यूट्यूब का आपको बताइए कि जितने ज्यादा सब्सक्राइबर होंगे वीडियो उतनी ज्यादा स्प्रेड होगी। अब मेरे सब्सक्राइबर अभी मैं कहूंगा कि मैं ग्रो कर रहा हूं, मगर जिस स्पीड से मुझे ग्रो करना चाहिए वो आपके सपोर्ट के बिना नहीं हो सकता।
तो आप सपोर्ट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने दोस्तों से बोले कि वो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो इस तरह से हम मेरी जो मतलब कि जो मैं नॉलेज आपको दे रहा हूँ, जो मेंटरशिप दे रहा हूँ, वो बहुत सारे लोगों के पास पहुंचे। और इसी तरह आप YouTube काम करता है, ठीक है। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाना। और पर्सनल लाइफ के बारे में जानना हो तो इंस्टाग्राम पे ज्वाइन कर लेना मुझे। तो अभी के लेते हैं अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू सो मच।